ଆଜିର ଏହି ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ପ୍ରଶ୍ନଟିକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ପ୍ରଶ୍ନଟି ଦିଆଯାଇଛି ଯେ କି ଡି କୋଣର ପରିମାଣ 88 ଡିଗ୍ରୀ, ଇ କୋଣର ପରିମାଣ 64 ଡିଗ୍ରୀ, ତେବେ ଇ ଏଫ୍ କ୍ୟୁର ପରିମାଣ ସ୍ଥିର କର। ତେବେ ଏପରି କ୍ଷେତ୍ରରେ ପ୍ରଶ୍ନଟିକୁ ବୁଝିବାକୁ ଯାଇ ଆମେ ଏକ ତ୍ରିଭୁଜ ଡି ଇ ଏଫ୍ ତ୍ରିଭୁଜ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ସ୍ଥଳରେ ଇ ଏଫ୍ କ୍ୟୁ କୋଣ ଅର୍ଥାତ୍ ବହିସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବାକୁ କୁହାଯାଇଛି। ତେବେ ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଆମେମାନେ ପୂର୍ବ ଆଧାରରେ ପଢ଼ିକି ଆସିଛନ୍ତି ଯେ କି ବହିସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ଏହାର ଅନ୍ତସ୍ଥ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ କୋଣ ଦ୍ୱୟର ପରିମାଣର ସମଷ୍ଟି ସହିତ ସମାନ। ତେବେ ଏପରି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଇ ଏଫ୍ କ୍ୟୁ କୋଣର ପରିମାଣ ସ୍ଥିର କରିବାକୁ ଯାଇ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଯେ କି ଇ ଏଫ୍ କ୍ୟୁ କୋଣ ସମାନ ଡି କୋଣ ମିଶାଣ ଇ କୋଣ। ତେବେ ଡି କୋଣର ପରିମାଣ କହିଲେ ଆମେ 88 ଡିଗ୍ରୀକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ, ସେହିପରି ଇ କୋଣର ପରିମାଣକୁ ଆମେ 64 ଡିଗ୍ରୀ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ତେବେ ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଆମେ ଏହାର ମୂଲ୍ୟ ସ୍ଥିର କଲେ ଆମେ 152 ଡିଗ୍ରୀ ପାଇଥାଉ, ଅର୍ଥାତ୍ ଇ ଏଫ୍ କ୍ୟୁ କୋଣର ପରିମାଣ 152 ଡିଗ୍ରୀ ଅଟେ। ଆଉ ଏକ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଏ ବି ସି ତ୍ରିଭୁଜରେ ଏ ବି ସମାନ ଏ ସି ଓ ବି କୋଣ 50 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲେ ଏ କୋଣର ପରିମାଣ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ତେବେ ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଆମେ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ ଯେ କି ଏ ବି ସମାନ ଏ ସି କହିଲେ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଏ ବି ବାହୁର ସମ୍ମୁଖୀନ କୋଣ ଅର୍ଥାତ୍ ଏହାକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ସି କୋଣ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ, ସେହିପରି ଭାବେ ଏ ସି ବାହୁର ସମ୍ମୁଖୀନ କୋଣ କହିଲେ ବି କୋଣକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ଯେହେତୁ ଏ ବି ସମାନ ଏ ସି ଅର୍ଥାତ୍ ଏହାକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଯେ କି ସି କୋଣ ସମାନ ବି କୋଣ ବା ବି କୋଣ ସମାନ ସି କୋଣ। ତେବେ ବି କୋଣ 50 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲେ ସି କୋଣର ପରିମାଣ ମଧ୍ୟ 50 ଡିଗ୍ରୀ ହେବ। ତେବେ ବି କୋଣ ଓ ସି କୋଣ ଦ୍ୱୟର ପରିମାଣର ସମଷ୍ଟି ସ୍ଥିର କଲେ ଆମେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା 50 ଡିଗ୍ରୀ ମିଶାଣ 50 ଡିଗ୍ରୀ ସମାନ ହେଲା 100 ଡିଗ୍ରୀ। ତେବେ ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିଛୁ ଯେ କି ତ୍ରିଭୁଜର ତିନି କୋଣର ପରିମାଣର ସମଷ୍ଟି ସମାନ 180 ଡିଗ୍ରୀ। ତେବେ ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଦୁଇଟି କୋଣର ସମଷ୍ଟି ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିଛନ୍ତି 100 ଡିଗ୍ରୀ, ତେବେ ଅନ୍ୟ କୋଣଟି ଅର୍ଥାତ୍ ଏ କୋଣଟି ସମାନ 180 ଡିଗ୍ରୀ ଫେଡ଼ାଣ 100 ଡିଗ୍ରୀ ସମାନ 80 ଡିଗ୍ରୀ। ଏହିପରି ଭାବେ ଆମେ ଏ କୋଣର ପରିମାଣ 80 ଡିଗ୍ରୀ ନିଶ୍ଚିତ କରିପାରିଲେ। ଆଉ ଏକ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଏ ବି ସି ତ୍ରିଭୁଜରେ ବି କୋଣର ପରିମାଣ ସମାନ 75 ଡିଗ୍ରୀ, ପି ଏ ସି କୋଣ ଅର୍ଥାତ୍ ବହିସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ସମାନ 112 ଡିଗ୍ରୀ, ସି କୋଣର ପରିମାଣ ଏକ୍ସ ଡିଗ୍ରୀ ହେଲେ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ତେବେ ପୂର୍ବ ଆଧାରରେ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଯେ କି ତ୍ରିଭୁଜର ଗୋଟିଏ ବହିସ୍ଥ କୋଣର ପରିମାଣ ଏହାର ଅନ୍ତସ୍ଥ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ କୋଣର ପରିମାଣ ଦ୍ୱୟର ସମଷ୍ଟି ସହିତ ସମାନ। ତେବେ ଏହାକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଯେ କି ପି ଏ ସି କୋଣ ସମାନ ବି କୋଣ ମିଶାଣ ସି କୋଣ। ତେବେ ପି ଏ ସି କୋଣ କହିଲେ ଆମେ ଏ ସ୍ଥଳରେ 112 ଡିଗ୍ରୀ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା, ସେହିପରି ଭାବେ ବି କୋଣର ପରିମାଣ 75 ଡିଗ୍ରୀ ମିଶାଣ
सी कोण को आमे एक्स डिग्री बोली स्थिर करी चंदी तबे ये परिस्थल रे आमे यहाँ को लिखिबा कर जो बोले 75 डिग्री मिसान एक्स डिग्री समान 112 डिग्री तबे एक्स डिग्री रो मूल्य समान 112 डिग्री फेडाण 75 डिग्री समान 37 डिग्री वर्तमान आमे चित्रटी को बुझिबा कार्य करिबा एवं यहा परे प्रश्न को पढिबा कार्य करिबा एवं यहार समाधान को मध्ये बुझिबा कार्य करिबा तबे चलो वर्तमान पई चित्रटी आमे देखि परुचंती जे कि ए क्षेत्र रे दुईटी त्रिभुज दर्शा जायछि जेपरी प्रथमटी को आमे ए बी सी त्रिभुज पढुथुबा बेले द्वितीयटी को आमे बी ओ सी त्रिभुज पढिबा कार्य करुचंती एवं ए बी बाहु सहित ए सी बाहु समान अर्थात ए बी सी त्रिभुज क्षेत्र रे दुईटी बाहु समान सेई परि भाबे अन्य एक त्रिभुज जेपरी बी ओ सी त्रिभुज क्षेत्र रे तीनोटी बाहु रो दैर्घ्य समान दिया जायछि तेबे चित्रटी को आमे बुझिबा कार्य करले वर्तमान आमे प्रश्नटी को पढिबा कार्य करिबा ओ बी समान ओ सी समान बी सी एवं ए बी समान ए सी ए बी ओ कोणर परिमाण अर्थात एई कोणर परिमाण 20 डिग्री तेबे ए कोणर परिमाण स्थिर कर तेबे एपरि क्षेत्र रे प्रश्नटी को बुझिबा कार्य करी चित्रटी को बुझिबा कार्य करी समाधान दिगरे आगुको बढी आमे लेखिबा कार्य कले जे कि ओ बी समान ओ सी समान होची बी सी तेबे बी ओ सी त्रिभुज क्षेत्र रे ओ बी सी कोण समान बी ओ सी कोण समान ओ सी बी कोण अर्थात तीनोटी कोणर परिमाण समान करी देले तेबे आमे बुझिबा कार्य करिबा जे कि जदि त्रिभुजर बाहु मानकर दैर्घ्य समान थाए तेबे सेमानकर सम्मुखिन कोण परिमाण मध्ये समान होई थाए सेई परि आधार रे मध्ये समय समय आमे आउरी एपरि भाबे मध्ये केतक स्थल रे बुझिबा कार्य करिथाउ जदि त्रिभुजर तीनोटी कोणर परिमाण समान दिया जाय थाए तेबे सेपरि क्षेत्र रे मध्ये त्रिभुजर तीनोटी बाहु को मध्ये समान कर दिया जाए तेबे एहा को बुझिबा कार्य करी जेहेतु त्रिभुजर बाहु त्रयर दैर्घ्य समान तेबे त्रिभुजर कोण त्रयर परिमाण मध्ये समान हेबो तेबे आमे पूर्वरु जानिछु जे कि त्रिभुजर तीनि कोणर परिमाण समष्टि 180 डिग्री तेबे बी ओ सी कोण ओ सी बी कोण एवं ओ बी सी कोण प्रत्येक हेबे समान 180 डिग्री विभक्त कर 3 समान 60 डिग्री सेई परि भाबे आउ एक त्रिभुज जेपरि ए बी सी त्रिभुज क्षेत्र रे आमे ए बी समान ए सी पढिबा कार्य करिछंती तेबे ए बी बाहु रो सम्मुखिन कोण कहिले आमे सी कोण को बुझिबा कार्य करिथाउ सेई परि भाबे ए सी बाहु रो सम्मुखिन कोण कहिले आमे बी कोण को बुझिबा कार्य करिथाउ तेबे एपरि स्थल रे त्रिभुजर दुईटी बाहु रो दैर्घ्य समान अर्थात त्रिभुजर दुईटी कोणर परिमाण मध्ये समान हेबो तेबे एपरि आधार रे दुईटी बाहु को समान करी कोण दुईटी को समान करी लेखिबा कार्य कले तेबे बी कोणर परिमाण स्थिर करिया को हेले आमे ए दुईटी कोणर परिमाण को जोग करी बी कोणर परिमाण स्थिर करिबा अर्थात ए क्षेत्र रे ओ बी सी कोणर परिमाण एहा को लेखिबा कार्य कले जे कि 20 डिग्री मिसाण 60 डिग्री समान हैला 80 डिग्री तेबे बी कोणटी को आमे 80 डिग्री दर्शेबा कार्य करि परिले जे हेतु पूर्व आधार रे
आमे बुझिबा कार्य करिचंती जे कि सी कोण समान बी कोण तेबे आमे लेखि दै पारिबा जे कि बी रो कोण रो परिमाण 80 डिग्री हेले सी रो कोण रो परिमाण मध्य 80 डिग्री हेबो तेबे एपरि स्थल रे आमे माने जेपरी पूर्व आधार रे त्रिभुज रो तीनि कोण रो परिमाण समष्टि 180 डिग्री लेखिबा कार्य करितिले या को मध्य बुझिबा कार्य करले तेबे एबीसी त्रिभुज रे ए कोण मिसाण बी कोण मिसाण सी कोण रो परिमाण रो समष्टि 180 डिग्री होई थाए तेबे ए कोण मिसाण बी कोण रो परिमाण 80 डिग्री मिसाण सी कोण रो परिमाण 80 डिग्री समान 180 डिग्री लेखिबा कार्य करले तेबे एपरि स्थल रे ए कोण समान 180 डिग्री फेराण 80 डिग्री मिसाण 80 डिग्री अर्थात 160 डिग्री तेबे 180 डिग्री रु 160 डिग्री को वियोग कार्य करी ए कोण रो परिमाण को आमे 20 डिग्री बोली पढिबा कार्य करले आउ एक प्रश्न को बुझिबा कार्य करिबा एवं यार समाधान पंथा स्थिर करिबा AD समान DC ACD कोण रो परिमाण समान 40 डिग्री BAD कोण रो परिमाण 55 डिग्री तेबे एपरि स्थल रे ABC कोण रो परिमाण स्थिर कर तेबे प्रथमे ADC त्रिभुज रे AD समान DC हेले आमे कहि परिबा जे कि ACD कोण समान DAC कोण जेहेतु आमे टिके पूर्वरु पढिकरि आसीचंती जे कि त्रिभुजर बाहुदय समान हेले सेमानकर सम्मुखीन कोणर परिमाण समान तेबे एपरि स्थलरे आमे लेखिबा कार्य करि परिले जे कि ACD कोणर परिमाण समान DAC कोणर परिमाण समान 40 डिग्री तेबे यही त्रिभुज रे अर्थात ADC त्रिभुज रे अन्य कोणटी रो परिमाण अर्थात ADC कोण रो परिमाण समान 180 डिग्री फेराण 40 डिग्री मिसाण 40 डिग्री 180 डिग्री रु 80 डिग्री वियोग करले आमे 100 डिग्री पढिबा कार्य करिथाउ तेबे आमे पढिबा कार्य करले ADC कोण रो परिमाण 100 डिग्री जेहेतु ADC कोण एवं ADB कोण ए दुए सन्निहित अटंती अर्थात सन्निहित परिपूरक अटंती तेबे एपरि स्थल रे आमे ADB कोण रो परिमाण स्थिर करिया को जाई 180 रु 100 वियोग कार्य करले एवं यही कोणटी को अर्थात ADB कोणटी को आमे 80 डिग्री बोली पढिबा कार्य करले ABD त्रिभुज रे दुईटी कोणर परिमाण आमे पाई गले तेबे तृतीय कोणर परिमाण निर्णय दिगरे 180 डिग्री रु दुईटी कोणर परिमाणर समष्टि वियोग करिबा तेबे ABD कोण समान 180 डिग्री फेराण 55 डिग्री मिसाण 80 डिग्री तेबे 55 डिग्री मिसाण 80 डिग्री रो मूल्य 135 डिग्री तेबे यहा को लेखिबा कार्य कले 180 डिग्री फेराण 135 डिग्री समान 45 डिग्री जेहेतु ABD कोण रो परिमाण आमे 45 डिग्री स्थिर कले ABD कोण को आमे ABC कोण रूपे मध्य लेखिबा कार्य करिथाउ तेबे एपरि स्थल रे ABC कोण रो परिमाण आमे 45 डिग्री स्थिरकृत करि पारिले आउ एक प्रश्न को पढिबा कार्य करिबा ABC एक समबाहु त्रिभुज B कोण ओ C कोण रो समद्विखंडक द्वय परस्पर को ओ बिंदु रे छेद कले B ओ C कोण रो परिमाण स्थिर कर तेबे एपरि क्षेत्र रे प्रथम आमे त्रिभुजटी को पढिबा कार्य करिबा अर्थात एतिरे दिया जाइतिबा तथ्य गुडी को आमे बुझिबा कार्य करिबा जेहेतु ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज अर्थात यार प्रत्येक बाहु समान जदि यार प्रत्येक बाहु समान हुए तेबे प्रत्येक कोणर परिमाण मध्य समान हेबो
बी कोण और सी कोण रो समद्विखंडक द्वय अर्थात बुझिबा कार्य करले कोण द्वय रो परिमाण समान हेबो तबे ए क्षेत्र रे ए दुईटी कोण रो परिमाण अर्थात ए बी ओ कोण समान ओ बी सी कोण 60 डिग्री हरण 2 समान 30 डिग्री सेही परिभावे सी कोण रो समद्विखंडक अर्थात बुझिबा कार्य करले ए सी ओ कोण ओ ओ सी बी कोण मध्य परिमाण समान एवं यहार परिमाण हबो 30 डिग्री तेबे बी ओ सी त्रिभुज रे दुईटी कोण रो परिमाण निश्चित करि परिले तेबे तृतीय कोण रो परिमाण बुझिबा कार्य करिया को जाई दुईटी कोण रो समष्टि निर्णय करिबा एवं त्रिभुज रो तीनि कोण रो परिमाण समष्टि 180 डिग्री रु दुईटी कोण रो समष्टि को वियोग कार्य करिबा तेबे एपरि स्थल रे दुईटी कोण रो परिमाण समष्टि कहिले 30 डिग्री मिश्रण 30 डिग्री समान 60 डिग्री को बुझिबा कार्य करि थाउ तेबे तृतीय कोण समान 180 डिग्री फेराण 60 डिग्री समान 120 डिग्री अर्थात बी ओ सी कोण रो परिमाण 120 डिग्री हेबो आउ एक प्रश्न को बुझिबा कार्य करिबा ए बी सी त्रिभुज रे ए बी समान बी सी सी वाई रश्मि बहिस्त ए सी एक्स कोण रो समद्विखंडक अर्थात ए कोण द्वय रो परिमाण समान बी कोण रो परिमाण 80 डिग्री हेले वाई सी एक्स कोण रो परिमाण स्थिर कर तेबे एपरि स्थल रे ए बी समान बी सी हेले सी कोण समान ए कोण होई थाए जेहेतु आमे पूर्वाधार रे पढ़ी करी आसी छथि जे कि त्रिभुज रे दुईटी बाहुर दैर्घ्य समान हेले सेमानकर सम्मुखीन कोण द्वय रो परिमाण मध्य समान रही थाए सेही परि भाबे प्रश्न रे दिया जाय छि जे कि बी कोण समान 80 डिग्री होई थाए आमे पूर्वरु जानिछु जे कि त्रिभुज रे कोण त्रय रो परिमाण रो समष्टि 180 डिग्री होई थाए जेहेतु सी कोण समान ए कोण तेबे सी कोण परिवर्ते आमे ए कोण को लेखिबा कार्य करले तेबे ए कोण मिसाण 80 डिग्री मिसाण ए कोण समान 180 डिग्री तेबे ए कोण मिसाण ए कोण समान 2a कोण 180 डिग्री फेराण 80 डिग्री तेबे 2a कोण समान 100 डिग्री तेबे या को समाधान कले ए कोण आमे पाइबा 100 डिग्री विभक्त को 2 समान 50 डिग्री जदि आमे ए कोण को 50 डिग्री रूपे पढिबा कार्य करिचंती तेबे सी कोण को आमे 50 डिग्री रूपे पढिबा कार्य कले जेहेतु सी कोण अर्थात ए सी बी कोण रो परिमाण 50 डिग्री होइताय तेबे एपरि क्षेत्र रे ए सी बी कोण रो सन्निहित परिपूरक कोण कहिले आमे ए सी एक्स कोण को बुझिबा कार्य करिथाउ तेबे एपरि स्थल रे ए सी एक्स कोण रो परिमाण स्थिर करिया को जाई आमे 180 डिग्री रु 50 डिग्री को वियोग कार्य करिबा एवं यहार मूल्य 130 डिग्री स्थिरकृत करिबा जेहेतु आमे सी वाई रश्मि को ए सी एक्स कोण रो समद्विखंडक रूपे पढिबा कार्य करिथाउ अर्थात ए सी वाई कोण ओ वाई सी एक्स कोण प्रत्येक समान परिमाण विशिष्ट होइथांती तेबे एपरि स्थल रे प्रश्न अनुसार वाई सी एक्स कोण रो परिमाण निर्णय करिया को जाई आमे 130 डिग्री हरण 2 लेखिबा कार्य करी आमे यार उत्तर 65 डिग्री स्थिरकृत करिथाउ।